अनीता। आज आपके लिए लेके आई हूँ एक मिक्स वेजिटेबल का सालसा। हम इसके लिए यूज करेंगे पहले पीस को, हम इसमें शैलो फ्राई करेंगे। मैं पैन चढ़ाती हूँ। अब इसमें हम थोड़ा सा ऑलिव ऑयल यूज करेंगे। ऑलिव ऑयल को बहुत ज्यादा गर्म नहीं किया जाता है, इसको बस हल्का सा गर्म होता है केवल, तो इसमें सामान को हम अपने यूज कर सकते हैं। ये मैंने मटर डाल दी। क्योंकि ये हम मिक्स वेजिटेबल सालसा बना रहे हैं, तो इसके लिए हमको कई तरह के डिफरेंट टाइप की वेजिटेबल्स की जरूरत पड़ेगी। तो मैंने ये पहले से काट के रखी हुई हैं। ये प्याज है, ये टमाटर है, इसमें थोड़ा सा ग्रीन चिली यूज करेंगे हम। फ्रेश ग्रीन चिलीज यूज कर रहे हैं। स्पाइसी होती है, तीखी लगती है, बहुत ही यम्मी लगती है। हम अपने मटर को चलाते रहेंगे इधर ताकि ये जले नहीं। इसमें हम थोड़ा सा गाजर और यूज करेंगे। मशरूम गाजर मिक्स मैंने फ्राई करके इसको रखा हुआ था, क्योंकि मैंने बोला काफी डिफरेंट टाइप की वेजिटेबल सालसा हम बना रहे हैं, तो टाइम बहुत कम रहता है, तो इसलिए इतनी सारी चीजें एक साथ नहीं काटनी होती हैं। तो मैंने इसको काट के रखा हुआ है। मटर मैं यहाँ पर फ्राई कर रही हूँ, क्योंकि ये क्रंची अच्छी लगती है ताजी ताजी। अब हम इसमें थोड़ा सा ब्लैक पेपर यूज करेंगे, थोड़ा सा लो सोडियम सॉल्ट यूज करेंगे। ये मटर हमारे हो गए हैं, जैसे कि आप देख रहे हैं, बहुत ही प्यारे लग रहे हैं देखने में, ग्रीन ग्रीन। और इसको हल्का सा ठंडा होने देंगे हम। हम इसमें मटर पर भी थोड़ा सा 1 पिंच ब्लैक पेपर यूज करेंगे। आजकल जाड़ों के मटर हैं, बहुत ही यमी होते हैं, टेस्टी होते हैं। और मैं इसमें थोड़ा सा ब्राउन शुगर यूज करूंगी, हल्का सा। इससे हमारा टेस्ट जो है काफी डिफरेंट हो जाएगा। अभी ये मेरे मटर हो गए हैं। अब हम इस पर ये देखिए, ये मिक्स वेजिटेबल सालसा कितना खूबसूरत लग रहा है देखने में। इसके ऊपर हम एक लेमन यूज करेंगे, फ्रेश लेमन यूज कर रहे हैं। बीज हटा देंगे इसके। और ये सालसा स्टाइल हमारा मिक्स वेजिटेबल्स तैयार है, जो कि बहुत ही हेल्थी है, बहुत ही टेस्टी है और बहुत ही यमी है। इसमें स्वीट सॉस इसका टेस्ट आता है, बहुत अच्छा लगता है। ये बच्चों को भी बहुत पसंद आता है। आप खाइए, एंजॉय करिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में नई रेसिपी के साथ। बाय।